यह आदमी जलती हुई लोहे की छड़ को बिना पलक झपकाए घूरता रहा। गैंग के मुखिया ने उसकी हिम्मत देखकर गहरी छाप ली और फिर सबके लिए चाय उबाली, लेकिन केतली का पानी अभी अभी खौलकर उतरा था। बाकी कोई भी कप ठीक से पकड़ नहीं पा रहा था, लेकिन उसने आंखें बंद करके खौलता पानी अपने हाथों पर गिरने दिया और फिर भी आराम से कप से चाय पी ली। मुखिया ने ऐलान किया कि जो कोई उत्तर सागर गैंग को हरा देगा उसे वह अपना बेटा बना लेगा। वह जानता था कि यही मौका है अपनी किस्मत बदलने का। वह अकेला ही उत्तर सागर गैंग से भिड़ने निकल पड़ा, लेकिन वहाँ के सरगना को पहले से खबर थी। उसे लगा कि ये नौजवान कभी उसे नहीं हरा सकता और वह एक ही वार में निपटाने की सोच बैठा। मगर लड़के का शरीर बेहद फुर्तीला था। उसने जमीन पर हाथ टिकाकर खुद को हमले से बचा लिया। ये देखकर सरगना ने पूरी ताकत से हमला बोला। लड़का बचता रहा, लेकिन हथियार छिन गया और सरगना ने उसे दूर फेंक दिया। फिर भी सरगना रुका नहीं। उसकी तलवार इतनी तेज थी कि पिंजरा भी काट सकती थी, मगर लड़के ने सही मौका पकड़ते हुए पीछे से तलवार की धार को कसकर थाम लिया। जैसे ही सरगना ने तलवार खींचनी चाहिए, उसने एक जोरदार मुक्का उसके चेहरे पर जड़ दिया, फिर पलटकर सिर पर एक और वार कर दिया। तलवार को मौके पर उठाकर दूर फेंक दिया। सरगना ने खुद को बचाने की कोशिश की, लेकिन अब देर हो चुकी थी। लड़के ने सिर्फ अपनी मुट्ठियों के दम पर ऐसा वार किया कि सरगना संभल ही नहीं पाया। अंत में जब वह पीछे हटने लगा तो अपनी ही तलवार उसकी जान ले बैठी। लड़का जीत का सबूत लेकर लौटने ही वाला था कि उत्तर सागर गैंग ने उसे घेर लिया। उसे समझ आ गया कि अगर यहीं रुका तो जरूर मारा जाएगा। अचानक उसने एक आदमी को पकड़कर खिड़की से बाहर छलांग लगा दी। जैसे ही वह जमीन पर गिरा, उठने की कोशिश ही कर रहा था कि दोनों तरफ से दर्जनों आदमी आ गए। उसने एक ठंडी नजर डाली और भीड़ में घुस गया। उसके हर वार में ताकत थी। दीवारें भी उसकी चोट से दरक जाती, लेकिन दुश्मन लगातार बढ़ते जा रहे थे। एक चूक में उसे जमीन पर गिरा दिया गया। जैसे ही अंतिम वार होने वाला था, उसके भाइयों ने पटाखे जलाकर अफरा तफरी मचा दी और उसे वहां से निकाल लाए। गैंग लौटते ही वह बेहोश हो गया। शरीर पर गंभीर चोटें थी, लेकिन उसके हाथ में अब भी उत्तर सागर गैंग पर जीत का सबूत था। मुखिया ने वादा निभाया और ऐलान किया कि अब यह लड़का उसका बेटा होगा।